ये 5 किलो का राशन का नाम पर आप 3.5-3 किलो और 4-4 किलो राशन दे रहे हैं। जो आपकी मशीन है उसके बारे में भी मेरे को बहुत सारी जानकारी मिली है। ये कब तक ऐसे धांधली चलती रहेगी जी? बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। पता है हम कितना देते हैं कितना नहीं देते हैं, आप आकर के नापे हैं। अरे आपके वहाँ तो बोला है आपको कि हम कम देते हैं? रुको जरा। देखिए, अब मैं आपको बता ही देता हूँ कि मैं कौन बोल रहा हूँ, तभी आपके अंदर की जो सच्चाई है वो बाहर आएगी। कौन बोल रहे हैं आप? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। योगी आदित्यनाथ बोल रहा हूँ। क्या हुआ कोटेदार जी? आपका राशन पानी जो क्या है अब निकल नहीं रहा है क्या जी? महाराज प्रणाम, गलती हो गया महाराज, गलती हो गया। हम जानते हैं, हम पहचान नहीं पा रहे थे। कम नहीं होता है हमारे यहाँ, राशन कोई कम नहीं दिया जाता है। ये जो आपको शिकायत किया है, गलत शिकायत किया है सर।